हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले वेरी क्विक एंड टेस्टी बॉयल अंडा भुर्जी। इसके लिए हमको लगेंगे 2 उबले हुए अंडे, देन एक कटा हुआ प्याज, कटा हुआ टोमेटो, कटे हुए धनिया, देन रेड चिली, कश्मीरी पाउडर, किचन किंग मसाला, नमक एंड तेल। सबसे पहले गरम फ्राई पैन में ये हम तेल डाल देंगे 1 टीस्पून। देन इसमें हम ये कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह से भून लेना है तेल में। गोल्डन कलर आने तक प्याज को अच्छी तरह से तेल में भून लेना है, इस तरह से। फिर बाद में इसमें हमें टोमेटो ऐड करना है। टोमेटो को भी अच्छी तरह से तेल में भून लेना है। देन इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून रेड चिली कश्मीरी पाउडर एंड देन 1 टेबलस्पून किचन किंग मसाला। ये किचन किंग मसाले से भुर्जी को बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। बाद में इसमें हमें ये कटे हुए बॉयल एग्स के टुकड़ों को डाल देना है और इसमें नमक ऐड कर देना है अपने स्वाद अनुसार। ये हमने नमक ले लिया है, यहाँ पे ये ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिला लेना है। 2 मिनट तक इसको गरम करके रखना है। 2 मिनट तक इसको फ्राई करना है, अच्छे से मिला लेना है सबको। सब इंग्रेडिएंट्स मिला लेना है इस तरह से 2 मिनट के लिए। इस तरह से हमारी अंडा भुर्जी रेडी। वेरी क्विक, इजी एंड वेरी टेस्टी अंडा भुर्जी। थैंक यू।